सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल को और हर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं। केरल में आफत की बारिश थमने का नाम नहीं ले रही है। लगातार रुक रुक कर हो रही बारिश के कारण राज्य में बीते 24 घंटे में मरने वालों की संख्या 18 से 24 पहुंच गई है। वहीं मौसम विभाग ने शुक्रवार को राज्य में तेज बारिश का अलर्ट जारी किया है। माना जा रहा है कि अगर आज भी तेज बारिश होती है तो राज्य के हालात और भी ज्यादा बिगड़ सकते हैं। इडुक्की बांध की देखरेख करने वाले केरल राज्य बिजली बोर्ड ने रेड अलर्ट जारी करते हुए कहा है कि जलाशय के दरवाजों को शुक्रवार सुबह 6 बजे खोल दिया गया है, जिससे निचले इलाकों में पानी भर सकता है। बोर्ड की ओर से इन इलाकों में रहने वाले लोगों को सतर्क रहने के लिए कहा गया है। आपदा प्रबंध अधिकारियों के मुताबिक बारिश का सबसे ज्यादा असर इडुक्की जिले में देखने को मिला है। इडुक्की जिले में अब तक 11 लोगों की मौत की पुष्टि हुई है। लगातार रुक रुक कर हो रही बारिश के कारण 26 साल में पहली बार इडुक्की बांध को खोला गया है। अधिकारियों का कहना है कि बारिश के बाद आए भूस्खलन के कारण जिले में मौत का आंकड़ा बढ़ सकता है। न्यूज़ टाइम्स के लिए अभिषेक मिश्रा की रिपोर्ट।